मेरा दिल जलता हुआ सूरज है, बदन के समंदर में बुझता हुआ। बदन में पिघले हुए शब्द बहते रहते हैं, धीपते रहते हैं उंगलियों के पोर। सिगरेट हाथ में लेती हूँ तो लाइटर की जरूरत नहीं होती। दिल कमबख्त सोया हुआ ज्वालामुखी है, सिर्फ सपनों में फटता है। कहीं सुनामी आते हैं तो कहीं भूचाल। कभी रातों रात पहाड़ उठ खड़े होते हैं, कभी ऊंची इमारतें निस्तनाबूद हो जाती हैं। सपनों का भूगोल बदलता रहता है, तुम बिसरते हो, कुछ भी रुकता कहाँ है। उसके इर्द गिर्द गुनहगार तितलियां उड़ती रहती हैं। उनमें से एक भी अगर हथेली पर बैठ गई तो किसी का खून करने की इच्छा भीतर घुमड़ने लगती थी। पिछले कुछ सालों में जो बहुत सारा गुस्सा बदन में जमा हो गया था और घड़ी घड़ी फट पड़ता था, क्या वो सिर्फ तेजी से बहता खून था? हाई ब्लड प्रेशर एक छोटी सी गोली से कंट्रोल हो गया। उसके साथ ही दुनिया के प्रति हम थोड़े से कोमल हो गए, गुस्सा थोड़ा सा कम हो गया। क्या मोहब्बत भी इसी तरह वाकई बदन का कोई केमिकल लोचा है? किसी दवाई से इसी तरह बदन में बेहिसाब दौड़ती मोहब्बत को थोड़ा रेस्ट मिल जाएगा? वो किसी बस स्टॉप पर रुक जाएगी, तुम्हारा इंतजार करेगी। सब और गुनाहों की खुशबू है, बदन में, आत्मा में, छुअन में, लिबास में, स्याही में। मेरी ओर लपटें लपकती हैं, आंखों को लहकाती हुई। दिख नहीं रहा ठीक से, वो क्या है जो ठीक से नहीं जल रहा है कि यहाँ इतना धुआं है? क्या आंख से उठता है आंसू का बादल? मेरा दिल जलता हुआ सूरज है, बदन के समंदर में बुझता हुआ। खुशी की हर चीज से गुनाहों की गंध आती थी। गिल्ट हमारे जीवन का केंद्रीय और स्थायी भाव है इन दिनों। कौन मेरे जलते हुए दिल पर आंसू छिड़क रहा है? मुझे पता है कि तुम आग के बने हो और मेरी दुनिया कागज की है, फिर भी तुम्हें छूकर अपनी उंगलियां जलाना चाहती हूँ। क्या हम छुअन के प्रति सबसे ज्यादा निर्दयी इसलिए होते हैं क्योंकि सबसे ईमानदार इंद्रिय है? बातों से झूठ बोलना आसान है, आंखों से झूठ बोलना फिर भी थोड़ा मुश्किल, लेकिन किया जा सकता है। गंध तो अनुभव के हिसाब से अच्छी बुरी होती है और बदलती रहती है, स्वाद भी, लेकिन स्पर्श बिल्कुल झूठ नहीं होता उसमें। हम खुद को स्पर्श के प्रति फुसला नहीं सकते। हमारा बदन एक बाग होता है, किसी को छूने भर से हमारे भीतर के सारे पौधे मर जाते हैं। खुशबू is the most subjective sense of all. हमें सिखाया जाता है कि ये खुशबू है, ये बदबू है। नॉन वेजिटेरियन जिस खुशबू से दीवाने हो जाएंगे कि लार टपकने लगे, वेजिटेरियंस मांस या मछली की उस गंध को बर्दाश्त नहीं कर सकते। मितली आती है, मन घूमता है। किसी का लगाया हुआ इत्र आपको सिर दर्द दे सकता है, किसी को 2 दिन से नहीं नहाए बदन से आते फिरोमोन्स आपके सोचने समझने और सही निर्णय लेने की क्षमता को कूंद कर सकते हैं। मुझे रात रानी की गंध एकदम बर्दाश्त नहीं होती। लिली की तेज गंध भी कई लोगों को पसंद नहीं आती। रजनीगंधा और गुलाबों की खुशबू से शादियों का सजा हुआ कमरा और कार की याद रहती थी। लिखते हुए मुझे सिगरेट की गंध चाहिए होती है। एक समय शौक से चाहिए होती थी, अब जरूरत है। मैं तुमसे हमेशा पब्लिक में मिली, तुम्हें गले लगाते हुए 1 मिनट आंख बंद करके वहां रुक नहीं सकते थे। मैं तुम्हारी खुशबू से अनजान रही। खुशबू को पहचानने के लिए आंख बंद करनी जरूरी है, वरना देखा हुआ उस खुशबू की आइडेंटिटी को भीतर स्थिर होने नहीं देता। मैंने तुम्हारी जैकेट उतरवा के उसे सूंघा।
एक दिन इस दुनिया में हम दोनों नहीं होंगे, लेकिन मेरी कहानियां होंगी, तुम्हारी भी। इन आधे अधूरे किस्सों में तुम पूरे पूरे महसूस होगे, अपनी खुशबू, अपनी दमक में। उस लम्हे में ठहरे हुए जब घास के लॉन पर तुम्हें पहली बार दूर से देखा था, धूप की खुशबू लपेटे हुए। एक समय में अफसोस के पास एक छोटी सी मेज की दराज थी, जिसमें मैंने चिट्ठियां रखी थी, अधूरी। उनमें तुम्हारा नाम नहीं था, उनके आखिरी में हस्ताक्षर से पहले प्यार नहीं लिखा था। अब अफसोस की पूरी पूरी सल्तनत है। उसमें कई शहर हैं, समंदर हैं जो मुझे देखने थे तुम्हारे साथ। मौसम है जो तुमसे दूर के शहर में मेरे मन पर खुलते हैं। इतनी छोटी जिंदगी में जिया हुआ कितना कम है और मोहब्बत कितनी ज्यादा। हिसाब कितना गलत है ना। सोचो तो, शब्दों का कोई मोल नहीं होता जान के सिवा। किसी समय जब जिंदगी इतनी मुश्किल लगी थी कि उससे आसान किसी ऊंची इमारत से कूदना या फंदे में झूल जाना था, उस समय कविता की किसी पंक्ति को पढ़ के, किसी किताब को सीने से लगा था कि हमारा दुख जीने वाले लोग थे दुनिया में, और उन्होंने इस लम्हे से गुजर कर आगे भी जिया है। हम भी कर सकते हैं ऐसा। लिखना सिर्फ ये दिलासा है कि हम अकेले नहीं हैं। हम लिखते हैं लेखकों, कवियों का हमें जिलाए रखने का जो कर्ज है, उसको थोड़ा बहुत उतारने के खातिर। इतने दिन में यही लगता है कि लिखना हमारा घर है, लौट कर हमें यहीं आना था, सो हम आ गए।